यह तोता और उसका बच्चा दोनों मिलकर रेगिस्तान में एक गड्ढा खोदते हैं। फिर तोता और उसका बच्चा पानी की तलाश में निकल जाते हैं और एक समंदर से पानी भरकर लाते हैं और उस गड्ढे में डाल देते हैं। गड्ढा पानी से भर जाता है। फिर तोता और उसका बच्चा मछलियों को उस गड्ढे में छोड़ देते हैं। समय के साथ मछलियां बड़ी हो जाती हैं। तोता और उसका बच्चा उन मछलियों की निगरानी करते हैं, लेकिन एक दिन एक जालिम भालू आता है और गड्ढे की सारी मछलियां खा जाता है। जब तोता और उसका बच्चा यह सब देखते हैं तो दोनों रोने लगते हैं, क्योंकि अभी तक किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।